शुरू। अरे भाई, यहाँ आकर सिर्फ हमें देखकर खुश नहीं हो सकते क्या? हमें परेशान करना जरूरी है। अच्छा तो ये बात है, हमसे छुपोगे? तो ये लो। ये क्या है? और ये तो हमारी तरफ ही आ रहा है। लकड़ी का बनाना खाने चला था, बत्ती सी दिखाने के भी लायक नहीं था। जू तो बना ही हमारी मस्ती के लिए है। हाँ, यहाँ आओ, बदमाशी करो और खूब मजे लूटो। और सबसे अच्छी बात ये है कि बेजुबान जानवर किसी को कंप्लेन भी नहीं कर सकते। कोई हमें इन बदमाश बच्चों से बचा। क्या कोई है जो हमारी मदद कर सकता है? ये तो बहुत ही बड़ा पाप है। ये बच्चे भोले भाले जानवरों को परेशान करते हैं। हाँ बॉस, किसी जानवर को बेवजह परेशान करना बिल्कुल गलत है। बेचारे जानवरों को खाने का लालच देकर सताते हैं, इन्हें तो सजा मिलनी चाहिए। डम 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 चलो करे पाप खत्म। भूत बॉस, देखो कैसे आराम से सो रहा है। आप कहो तो इस बच्चे के ऊपर शावर ऑन कर दूं? नहीं बॉस, मैं तो कहता हूँ कि जू के सारे जानवरों को इसके कमरे में छोड़ देते हैं, फिर मजा आएगा। नहीं, इन बच्चों को जानवरों की तकलीफ महसूस करानी होगी, तभी इन्हें सबक मिलेगा। समझ गया बॉस, जैसे को तैसा। मैं ज़ेब्रा कैसे बन गया? मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ। अरे कमरे में ज़ेब्रा कहाँ से आ गया? मम्मी, मैं ज़ेब्रा नहीं हूँ, मैं चिंकू हूँ। आज संडे है, मजा करने का दिन है। आज संडे है, जू में जाने का दिन है। अरे बेटा जल्दी करो, मुझे बाहर काम से जाना है, मुझे देर हो रही है। आया पापा। लो। बंदर! मैं चिंपैंजी कैसे बन गया? अरे मैं फॉक्स कैसे बन गया? भूत बॉस, ये आपने बिल्कुल सही किया। अब इन बच्चों को सबक मिला। अभी इन्हें और सबक सिखाना होगा, और इसके लिए इन्हें जंगल ले जाना होगा। मुझे
मत खाना, मैं ज़ेब्रा नहीं हूँ, मैं तो इंसान हूँ। मेरा नाम चिंकू है, चिंकू। क्या तुम चिंकू हो? मैं भी चिंपैंजी नहीं हूँ, मैं मिंकू हूँ। और मैं पिंकू हूँ, पर तुम जानवर कैसे बन गए? अरे वाह, आज तो जानवर खुद हमारे सामने है। आज शिकार करने में मजा आएगा। अरे, हम जानवर नहीं हैं, हम इंसान हैं। किसी ने हमें जानवर बना दिया है। क्या आज तुम्हारा पहला दिन है इसलिए तुम डरे हुए हो? मैं डरा हुआ नहीं हूँ, पर तुमने मुझे पहचाना तो नहीं? नहीं, मैं तो तुम्हें पहली बार देख रहा हूँ। तुम इतनी उदास क्यों हो? मम्मी की याद आ रही है क्या? मेरे पास मत आना, मुझे फॉक्स पसंद नहीं है। तुम मुझसे डर क्यों रहे हो? तुम भी तो एक फॉक्स ही हो। नहीं, मैं नहीं हूँ फॉक्स, दूर रहो मुझसे। हाँ, अब इन्हें सबक सिखाने का टाइम आ गया है। अरे, ये तीनों कौन है? मैं तो यहाँ हूँ, फिर ये मेरी तरह और मेरे फ्रेंड्स की तरह दिखने वाले ये कौन है? लगता है ये कोई जादूगर है। इन्होंने ही हमें जानवर बनाया है और खुद हमारी शक्ल में घूम रहे हैं। अरे रुक जाओ, इनके पास मत जाओ, ये बच्चे बहुत बदमाश हैं। मुझे क्यों मार रहे हो? और कौन हो तुम लोग? कौन हो तुम लोग? और तुम मेरी तरह कैसे दिखते हो? क्यों परेशान कर रहे हो मुझे? क्यों परेशान कर रहे हो मुझे? जरूर तुम लोगों ने मुझे जादू से जानवर बनाया है। प्लीज मुझे वापस इंसान बना दो। हाँ, लगता है अब इन्हें जानवरों का दर्द महसूस हो रहा है। मजा आया? प्लीज हमें और परेशान मत करो, प्लीज हमें वापस इंसान बना दो ना। अब तुम्हें समझ आएगा कि तुम्हारे वजह से जानवर कितना परेशान होते हैं। देखा कितना बुरा लगता है इन जानवरों को। पर ये सब आप लोगों को कैसे पता? क्योंकि मैं हूँ भूत बॉस और ये है मेरे असिस्टेंट्स थकेला और पकेला। हम तुम तीनों के बारे में सब जानते हैं। हमें माफ कर दो, हम कभी जानवरों को परेशान नहीं करेंगे।
हाँ, माफ कर दो हमें वापस इंसान बना दो। ठीक है, लगता है तुम लोगों को सबक मिल गया है, पर तुम्हें जानवरों से माफी मांगनी पड़ेगी। हाँ, मंजूर है। प्लीज हमें इंसान बना दो प्लीज। जानवर हमारे दोस्त होते हैं, इन्हें परेशान करना बहुत गलत बात है। सही कहा बॉस, कम से कम वो पकेला से तो अच्छे ही होते। तुमसे अच्छे तो जानवर भूत बॉस के असिस्टेंट बन सकते हैं। तुम लोग फिर शुरू हो गए, तुम दोनों नहीं सुधरोगे। जय हो मालिक की। क्या हाल है मूलचंद? इस बार कितने आम लगे हैं हमारे बाग में? अरे क्या बताएं सरकार, मामला फेल है, कुछ भी नहीं लगा है। आप जो दवाई बोले थे हम वही छिड़के, पर सारा पेड़ का आम खराब हो गया। पापा, एक भी ट्री में मैंगो नहीं लगे हैं। इस बार भी हमें अपने पेड़ के आम नहीं खाने मिलेंगे। मूलचंद, पिछले 2 सालों से ही हमारे आम खराब हो रहे हैं, उससे पहले तो कभी आम खराब नहीं हुए। मालिक, आप की कहना चाहते हैं कि जब से हम आपके बगीचे के माली बने हैं तब से मामला फेल है? इस सुनने से पहले हमारा कान क्यों नहीं फट गया? हमारी बीवी से पूछी, दिन रात आम के पेड़ों की देखभाल करता हूँ। अच्छा ठीक है बच्चों, इस बार भी फार्म में आम नहीं है, चलो किसी हिल स्टेशन पे जाते हैं, वहाँ छुट्टियाँ मनाएंगे। ओके पापा। अब आएगा मजा। इस साल भी सारे आम बेचकर प्रॉफिट हम ही कमाऊंगा। मालिक के लिए मामला फेल है, पर हमरे लिए मामला सुपर हिट है। हेलो, मामला सेट है। 20 पेटी आम का भिजवा रहे हैं, पैसे कैश में दीजिएगा। हाँ, चॉकलेट्स, मिठाई, कोल्ड ड्रिंक्स, फ्रूट। भूत बॉस का सामान मैं खरीद रहा हूँ और ये कार्ट में मजे ले रहा है। मैं भी मजे करूंगा। इसके व्हील्स जाम है क्या? सॉरी थकेला। इन्हें मजा चखाना पड़ेगा। शैतान कैट्स,
अब आया मजा। बोलो बोलो। थकेला पकेला, जो लिस्ट दी थी वो सामान खरीद लिया? हाँ बॉस, वो बस थोड़ा सा और कुछ नहीं बाकी है बॉस, ले लिया, सब ले लिया। अच्छा बॉस, ये तरबूज सही है ना, या फिर और बड़ा लूं? आप बोलो तो चेंज कर लेता हूँ। बेवकूफों, लिस्ट में तरबूज था ही नहीं। बॉस, आपने मेरे सर पे तरबूज फोड़कर पाप किया है। देखिए, पापोमीटर बजने लगा, पापोमीटर बजने लगा। वो धरती के पाप की वजह से बज रहा है। अब चलो देखते हैं किस पापी की शामत आई है। ये सामान बाद में खरीदना, चलो। हाँ बॉस, चलिए, ये थकेला किसी काम का नहीं है। पापा, एक भी ट्री में मैंगो नहीं लगे हैं। अरे क्या बताएं सरकार, मामला फेल है, कुछ भी नहीं लगा है। आप जो दवाई बोले थे हम वही छिड़के, पर सारा पेड़ का आम खराब हो गया। बच्चों, इस बार भी फार्म में आम नहीं है। इस साल भी सारे आम बेचकर प्रॉफिट हम ही कमाऊंगा। मालिक के लिए मामला फेल है, पर हमरे लिए मामला सुपर हिट है। 20 पेटी आम का भिजवा रहे हैं, पैसे कैश में दीजिएगा। कुछ समझे थकेला पकेला? मूलचंद की खुफिया पंक्ति तो पाप से भरी है, और इसमें इसकी घूंघट वाली बीवी भी सपोर्ट दे रही है। बेचारे आम के ओनर के बच्चे बिना आम खाए वहाँ से चले गए। जिसके हक के आम थे, उनके बदले आम किसी और के पास चले गए। मूलचंद जैसे झोलमाल करने वाले मालिक को तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। उसके दिमाग से ऐसे धोखाधड़ी वाले पाप का आइडिया निकालना पड़ेगा। तो चलिए, धरती हमें पुकार रही है। डम डम डम, चलो करे पाप खत्म। ये देखिए भाई साहब, वैसा आम आपने कहीं नहीं खाया होगा। हाँ, शक्कर से भी मीठा आम है हमारे बाग का। इस पेटी को देखिए। मामला सुपर हिट हुआ है। भागो भूत! ये क्या मामला है? आम की पेटी में भूत? अरे नहीं, ये तो आम ही है। दूसरी पेटी का मामला चेक करते हैं। हमें डिस्टर्ब करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? जो हमें डिस्टर्ब करता है, पहले हम उसे ही खाते हैं। तुम लोग आम का कीड़ा है, पर इतना बड़ा कैसे भाई? मामला क्या है? मामला बहुत संगीन है। बजानी हमें तुम्हारी बीन है। अजी सुनती हो? यहाँ जल्दी आओ, मामला आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है। पकड़ लो इसे। ये क्या मामला है भाई? हम कहाँ आ गए? ऐसी जगह जहाँ पापियों को सजा मिलती है। पापी? कौन है पापी? वही जिसकी डर के मारे कभी कभी धोती खुलती है। अरे हमारे पीछे काहे पड़े हैं? आखिर मामला क्या है भाई? मामला हेरा फेरी का है मूलचंद। आमों की चोरी का है। अपने मालिक से धोखाधड़ी का है।
तो तुम अपने मालिक से झूठ बोलकर आमों को यहाँ छुपाते हो, हाँ? और चुपके आमों की डील करते हो, हाँ? ये टेस्टी आम उन बच्चों को खाने के लिए नहीं देते हो? अब समझे कितने बड़े पापी हो तुम, और तुम भी। मान गए। पर आप लोग कौन हैं? बॉस, भूत बॉस। मैं भूत असिस्टेंट थकेला। और मैं पकेला। हम भूत लोक से तुम्हें सुधारने के लिए आए हैं। तो अब बोलो, आज के बाद हेरा फेरी करोगे? नहीं। भूत भाई साहब बिल्कुल नहीं। भाई साहब नहीं, भूत बॉस। अच्छा, अपने मालिक और उनके बच्चों को भाग के सारे आम पहुंचा कर आओगे? बिल्कुल आएंगे, आज ही जाएंगे और दे कर आएंगे। और फिर कभी चालबाजी की कोशिश की तो इन्हें हमेशा के लिए भूत लोक में कैक्टस के बाग का माली बना देंगे। अरे नहीं, ये मामला यही खत्म करते हैं। हम सुधर गया हूँ, सच कहता हूँ। ये सारा आम मालिक के बच्चों के लिए पहुँचा देंगे और आज के बाद कभी कोई पाप नहीं करेंगे। हमें माफ कर दीजिए भूत बॉस जी, मामला को आगे मत बढ़ाइए। शाबाश। तो चलो अब हम चलते हैं। मूलचंद, हमारी नजर तुम पर हमेशा रहेगी। सोच क्या रहे हो? सारे आम अभी मालिक को पहुंचा के आओ। सारे एपिसोड्स देखने के लिए सोनी लिव ऐप डाउनलोड करें।